हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Infinix Hot 30i एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है तो सबसे पहले ना आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। ठीक है, रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा इस तरीके का, इसमें आपको रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो वो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फोन जो है वो हैंग करता है, मोबाइल फोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है, ऐसी बहुत सारी एंड्रॉइड सिस्टम की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाती है मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना ये है कि आपको है ना अपने मोबाइल फोन का ये चेक करना है कि आपका मोबाइल फोन अगर साइलेंट मोड पे एक्टिवेट होगा तो आपके फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है, तो आपको अपने फोन से साइलेंट मोड को हटा देना है। और ये भी चेक करना है कि आपके फोन का जो ब्लूटूथ होता है वो ब्लूटूथ आपके किसी दूसरे फोन के साथ कनेक्टेड नहीं होना चाहिए। अगर कनेक्टेड होगा तो आपके फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है, तो ब्लूटूथ को बंद रखना है। अब एक बार और चेक करना है कि आपके फोन का जो एयरप्लेन मोड होता है, अगर ये आपका चालू रहता है तो इससे भी आपके फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है। ये जो मैंने आपको दो तीन सेटिंग्स आपको बताई है, ये दो तीन सेटिंग्स आपकी इनमें से कोई भी चालू रहेगी तो आपके स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है। तो ये सेटिंग्स आपकी बंद रहनी चाहिए, जब इनकी जरूरत हो तभी इनको चालू करना है, अदरवाइज इन्हें बंद रखना है। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना ये है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फोन का ना सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर अपडेट आता है तो हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियां आने लगती हैं। तो हमारे फोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है। देखिए, इसके लिए आपको सबसे पहले मोबाइल फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। ठीक है, इसके बाद आपको मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे नीचे की साइड ये सिस्टम पे टैप करना है, इसके अगले पेज में आपको सिस्टम अपडेट पे टैप करना है, इसके अगले पेज में आपको ऑनलाइन अपडेट पे टैप करना है। तो आपको इस वाले पेज में अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा और आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको जो है ना एक काम और करना है। देखिए, आपके फोन का जो स्पीकर होता है ना, उसे आपको किसी ब्रश से हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है कि हमारे फोन के जो स्पीकर में ना थोड़ी बहुत धूल मट्टी जमा हो जाती है, जिसके कारण मोबाइल फोन के स्पीकर में से आवाज नहीं आती है। तो आपको अपने फोन के स्पीकर को हल्के हाथों से किसी ब्रश से साफ करना है। ठीक है ना, इस बात का ध्यान रखना है। अब दोस्तों सबसे आखिरी प्रोसेस आपको ये करना है, आपको अपने फोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, आपको अपने फोन को रीसेट आपको तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है। अदरवाइज रीसेट करने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में सबसे नीचे सिस्टम पे टैप करना है, इसके अगले पेज में रीसेट ऑप्शन टैप करना है, इसके अगले पेज में इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे आपको टैप करना है। इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट करना है। ठीक है, इस वीडियो में मैंने आपको जितने भी प्रोसेस आपको बताए सारे आपको यूज करने हैं, तो आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन के सर्विस सेंटर चले जाना है, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज आपको अपने फोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।